बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों और मेरे देखने वाले बहन भाई। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज का जो व्लॉग है मैं आपको बैरिया टाउन की सड़क है, सड़क के पास जो जानवर और परिंदे भी हैं तो ये मैं आपको दिखाऊंगा। और दूसरी बात, आगे कोई परिंदे हैं, ये जाली इसमें, और दूसरी मैं आगे जाके दिखाता हूँ। ये हरनियाँ हैं, ये खड़ी हैं सामने, और आगे मैं जाके छोटी हरनी है मेरे ख्याल। ये उनका बच्चा खड़ा है। अच्छा जी। ये देखें प्यारे से बच्चे। नारा है जो सामने खड़ा है, मेल है। मैं आगे जाके दिखाता हूँ।
दोस्तों मैं परिंदों वाली साइड पे आ गया हूँ। ये कुछ मुर्गे हैं। दोस्तों आज की जो वीडियो है, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें, और आज के अगले व्लॉग तक मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।